हेलो दोस्तों, देव कुमार ब्लॉग यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है दोस्तों। उम्मीद कोई दिन है बेटा। तो गाइस आज मम्मी को बुखार है और आप बहुत दिन से वीडियो नहीं आया है शायद। अभी मैं नहाने जाऊंगा। रुको मैं एक चीज रखा देती हूँ। ये मैंने कल सेट करा था, ये वाला बड़ा हो के। तो हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम, सुबह सुबह आप सबका प्यार भरा गुड मॉर्निंग। सुबह का अभी टाइम हो रहा है 7:30 बज रहा है दोस्तों, और मैं पैर हाथ धो के उधर देख सकते हैं पतिदेव ये कपड़ा नहीं खींचा है, मशीन में डाल दिए थे, हो गया। उधर मेरा भतीजा ने खींच के डाला हुआ है और मुझे बुखार हो गया है 2-3 दिन से दोस्तों, तो इसीलिए वो लोग देखो गाइस कितना बड़ा हो गया। वो देखिए ड्राई फ्रूट हम लोग देख सकते हैं, मोबाइल का स्टैंड हम लोग मंगवाए हैं और मुझे बहुत बुखार हो गया है दोस्तों, इसीलिए नहीं वीडियो बना पा रही हूँ। थोड़ा सा भी वीडियो बनाने का मन नहीं कर। देखो नया चॉकलेट। बेटा सब अभी स्कूल जाएगा और ये स्कूल है कि नहीं जानते है। तो खांसी और बुखार इतना है ना दोस्तों, क्या ही बताऊंगी। देख सकते हैं बेटा सेट कर दिया है, मैंने कल सेट कर दिया। दिखा देना बेटा, ये वाला भैया मोबाइल स्टैंड हम लोग मंगवाए हैं ऑनलाइन से, तो आया है। वीडियो बनाने में थोड़ा दिक्कत हो रहा है दोस्तों, इसीलिए मैं नहीं बना रही हूँ। बना पाऊंगी ना नहीं दोस्तों, इसीलिए सोच रही हूँ थोड़ा सा वीडियो डाल देती हूँ ऐसे ही, क्योंकि कुछ काम भी करने का मन नहीं कर रहा है। पतिदेव बर्तन उर्तन धुल के उधर रखा और भतीजे वो वाला कपड़ा खींचा और उधर का मैं अपना कपड़ा खींच लेती हूँ मशीन में। नौकर मिल गया ना, बेटा बोल रहा है मम्मी का नया नौकर मिल गया। पतिदेव बर्तन उर्तन धुल के रखा, थोड़ा सा यहाँ मैंने हैप्पी के लिए दूध और ये रख दिए हैं। क्या करें दोस्तों, वीडियो बनाने का मन ही नहीं कर रहा है और मतलब वीडियो बनाने जा रही हूँ तो खांसी मतलब बहुत ही ज़्यादा हो गया है और पैर हाथ सिर्फ दुख रहा है, इतना दुख रहा ना दोस्तों, क्या ही बताऊंगी आप सबको। और रात में गर्मी लग रहा और बेडशीट वगैरह ओढ़ के रह रही हूँ तो गर्मी लग रहा है, फिर निकाल दे रहे हैं तो ठंडा लग रहा है, ऐसा लग रहा है। और हाँ, और ठंडा का कारण ना किस लिए इतना मतलब खांसी हो रहा है, इतना यहाँ से यहाँ सिर दुख रहा है दोस्तों, और पूरा एकदम शरीर इतना दर्द कर रहा है ना, इतना क्या ही बताऊंगी। खांसी का सिरप लिए हैं और गुलिया भी लिए हैं, तो अब ठीक होगा तो ठीक है। और 2-3 दिन से मेरा कोई भी वीडियो नहीं जा रहा है दोस्तों, क्योंकि मोबाइल पकड़ूंगी मन ही नहीं कर रहा है, हिम्मत ही नहीं हो रहा है। तो सुबह का भी 7:30-8 बज रहा होगा दोस्तों, फिर हाथ धो के उधर कपड़ा वगैरह धुल के मैंने रख लिए हैं अपना वाला। पतिदेव अभी गया है नाश्ता लेने के लिए, नाश्ता लेके आएगा और बेटा सबको अभी स्कूल छोड़ने के लिए जाएगा। आज है मकर संक्रांति, तो आए बाल धो के नहाना चाहिए दोस्तों, तो मैं तो नहीं नहाऊंगी और बेटा सब अभी नहा के स्कूल जाएगा। हम लोग स्कूल है
हमारे झारखंड में स्कूल नहीं होता है, लेकिन इधर होता है। अब है ना, नहीं है कैलेंडर में, मतलब टीचर में मैसेज नहीं भेजा है, तो अगर है तो रहेगा, नहीं रहेगा तो इसका पापा मतलब वो लेकर चलाएगा घर। और प्लीज़ दोस्तों, आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो न्यू आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना दोस्तों। एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट कर देना, क्योंकि एक लाइक से और एक कमेंट से मुझे बहुत ही हिम्मत मिलता है, मोटिवेशन मिलता है। पेड़ पौधा पे अभी पानी भी नहीं दूंगी दोस्तों। उधर मिर्ची का पौधा सब भी बड़ा हो गया है सब। अभी 4-5 दिन पानी भी नहीं दूंगी। तीन बीमारी हो गया है मेरा, एक बुखार, सर्दी, और जो लेडीज है वो समझ सकते हैं। अभी 4-5 दिन बाल धो के नहाऊंगी नहीं, और पूजा पाठ भी नहीं, कुछ भी नहीं होगा दोस्तों। जो दीदी सब है उन लोग समझ सकते हैं। और चलिए कोई बात नहीं दोस्तों, आप सबको मैं थोड़ा सा वीडियो छोटा सा अच्छा लगा तो न्यू आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना। बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अच्छा रहिए और अपना ख्याल रखना दोस्तों। राधे राधे।